बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की रहमत फ़ज़ल और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम दोस्तों पर अपनी रहमत फरमाए। तो दोस्तों, 3 दिन बारिश के बाद आज का मौसम साफ़ है, धूप निकली हुई है, बल्कि अभी निकली नहीं है, लेकिन बादल वगैरह नहीं है। मैंने चेक किया था, 2-3 दिन है ना लगातार तेज़ धूप है, तो मौसम भी काफ़ी बेहतर हो गया आगे से। तो मैंने सोचा आप लोगों को धुंध दिखाने कितनी ज़्यादा है आज। या मैं कॉलेज के पास पहुंच गया हूँ। बहुत ज़्यादा धुंध है आज, बहुत ज़्यादा, नज़र ही कुछ नहीं आ रहा आज तो। आजकल तो एक्सट्रीम वेदर हो गया उखाड़े का भी। देखें भाई, वो कितनी ज़्यादा धुंध है आज, बहुत ज़्यादा, नज़र ही कुछ नहीं आ रहा। दर्जा हरारत आज ठीक है, लेकिन धुंध पता नहीं इतनी। सुबह धूप निकली हुई थी, अचानक से धुंध पड़नी शुरू हुई है, तो ये धुंध है। हमारे आगे वाला कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। चलते जा रहे हैं अभी तो शॉप पे, काफ़ी धुंध है। तो दोस्तों, मैं शॉप पे पहुंच चुका हूं। रास्ते में तो बहुत ज़्यादा धुंध थी, अभी तकरीबन धुंध कम हुई है और काफ़ी अच्छी सी धूप निकल आई है। तो अचानक से ही शदीद धुंध हो गई थी, रास्ता भी नज़र नहीं आ रहा था, इतनी ज़्यादा धुंध थी। शॉप से मेरा घर तकरीबन, मुझे पैदल लगते हैं 10 मिनट आने में, शॉप से घर और जाने में भी 10 मिनट लगते हैं। हमारा घर जो है बाज़ार, मेन बाज़ार है जो, वहाँ बाइक पे हो तो तकरीबन 5 मिनट लगते हैं, अगर पैदल हो तो 20 मिनट लगते हैं बाज़ार जाने में। तो फिर मैं शॉप पे आया हूँ, शॉप ओपन की है और दोस्त था मेरा, उसके पास गया था। मुझे चार्जर, एयरपोर्ट्स और एक MP3 चाहिए थी, वो मैं लेके आया हूँ। वो भी मैं आपको दिखाता हूँ किस किस तरह के। आज जब मैं रास्ते में आ रहा था, मुझे मेरा क्लास फेलो मिला था, ज़िशान नाम है उसका। तो उसने आर्मी में अप्लाई किया था, तो एप्लीकेशन वगैरह दी थी, तो वो ट्रेनिंग के लिए बहावलपुर जा रहा है। अल्लाह उसे कामयाब करे, उम्मीद है कि वो सिलेक्ट हो जाएगा, कामयाब हो जाएगा, भागेगा नहीं ट्रेनिंग में से। तो दोस्तों, एक मैं MP3 लेके आया हूँ, ये वाली मुझे चाहिए थी। एयरपोर्ट्स लेके आया हूँ ये वाले, और एक अपने मोबाइल के लिए चार्जिंग लेके आया हूँ। अडाप्टर है ये 3 एम्पेयर का, ये मैं लेके आया हूँ। तो ये मुझे मिला है 450 का, ये मुझे 600 का मिला है, और ये अडाप्टर मुझे 400 का मिला है। मेरा बिल तकरीबन 1450 बने थे, मैंने 1400 दिया है। दोस्त है वो, होल सेल प्राइस है। ये जो एक दफ़ा चार्ज होता है तो तकरीबन 4 से 5 घंटे चल जाता है। ये मैं आपको चला कर दिखाता हूँ। ऐसे एक दफ़ा चार्ज करने पे 4 से 5 घंटे चला देता है। अभी मैंने कार्ड वगैरह डाला नहीं है अंदर। यहाँ पे आपकी डाटा केबल वगैरह लगेगी, यहाँ पे चार्जिंग लगेगा, यहाँ से वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा, ये है लिंक बिट्स। इसके अलावा एयरपोर्ट्स है, ये मैंने ली। एक मैंने साथ वाले भाई को दिया, वो चेक कर रहे हैं। एक मेरे पास है, मैं लेके आया। इसके अलावा एक चार्जिंग है, Samsung original।
लेके आए हैं वो भी अपने यूज़ के। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले व्लॉग में।